तो आज रमजान शरीफ के आखिरी रोजे के दिन इतनी तेज बारिश होगी मैंने कभी सोचा नहीं था। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है कामरान और आप देख रहे हैं मेरा छोटा सा मिनी व्लॉग। तो आज रमजान शरीफ का आखिरी रोजा और अलविदा जुम्मा भी था, इसीलिए मैं जल्दी से नहा कर रेडी हो जाता हूँ और जुनैद के साथ आ जाता हूँ जुनैद की पैंट फिटिंग करवाने के लिए। और टेलर के पास पहुँच के पैंट फिटिंग करवा के मैं आ जाता हूँ घर। और जब तक की जुम्मा का वक्त भी हो चुका था, इसीलिए हम लोग निकल जाते हैं मस्जिद के लिए। और रास्ते में बारिश भी होने लगती है और बारिश बहुत तेज हो रही थी, इसीलिए हम लोग जल्दी से दौड़ते दौड़ते मस्जिद आ जाते हैं। और जुम्मा की नमाज पढ़ने के बाद हम लोग आ जाते हैं बाहर। और जब तक की बारिश भी थोड़ी थोड़ी रुक चुकी थी और कल ईद है, इसीलिए मैं आ जाता हूँ ईद का थोड़ा सा सामान लेने के लिए। और दुकान पर पहुँच के जल्दी से सामान ले लेता हूँ। और जब तक की असर की नमाज का वक्त हो चुका था, इसीलिए मस्जिद पहुँच के असर की नमाज अदा की। और घर आके देखा तो रोजा इफ्तार का टाइम भी होने वाला था, इसीलिए इफ्तारी बन चुकी थी। और फिर हम लोग रोजा इफ्तार करते हैं। तो आज के ब्लॉग में बस इतना ही, बाय।